यह वाला जो गाड़ी है तो ये किसी से उन्होंने इंजन रिपेयर करवाया। जब हमने चेक किया तो मिस फायरिंग कर रही थी। सारा कुछ चेक करने के बाद पता चला कि इंजन के अंदर प्रॉब्लम है। तो चेक ये देखें इसके अंदर पेट्रोल उन्होंने ये टाइट किए भी नहीं थे। बड़े बोल लगा कर चेकिंग लाइट वाला कुछ है तो ये मतलब देखा। हाँ